राम राम दोस्तों, कैसे हैं आप सभी। आई होप आप सभी बहुत अच्छे होंगे। मैं भी अच्छी ही हूँ। क्या बताऊँ, मैं आज बड़ा ही भयंकर और बड़ा ही खतरनाक सा कॉमेडी लेकर के आई हूँ आप सभी के सामने, जो कि मेरे ऊपर आधारित है। ये मेरे ऊपर ही आधारित है। एकदम खतरनाक। आप लोग देख करके सुन करके हंस हंस के आप लोग पागल होने वाले हैं, लेकिन मेरी होगी धज्जियां उड़ने वाली है मेरी। मैं क्या बताऊं आप सभी को, मेरी तो नाक ही कट गई। तो मैं एक किस्सा सुनाने जा रही हूँ। बड़ा ध्यान से सुनिएगा, गौर से सुनिएगा, मन लगा के सुनिएगा। सुनने वाला ही किस्सा है। क्या बोलूं, आप लोगों को तो जैसे पता ही है, मैं जहां भी जाती हूँ कॉमेडी मेरे पीछे पीछे दौड़े दौड़े चली आती है। तो इसी तरह मैं कल रात को सोची कि आज थोड़ा सा लाइव स्ट्रीमिंग कर लूँ। थोड़ा सा लाइव स्ट्रीम करने के लिए मैं आराम से रेडी वेडी होकर के बैठी, मैं लाइव स्ट्रीमिंग करने के लिए। अब लाइव स्ट्रीमिंग का क्या है कि दिन भर तो हम औरतों को काम रहती है, बहुत सारे काम धंधे पे रहते हैं सारे कोई। तो सोची चलो रात को थोड़ा सा स्टार्ट करती हूँ, थोड़ा हमारा कुछ भला हो जाए। आप सभी तो समझ ही रहे हैं क्यों करते हैं लाइव। तो उस भले के चक्कर में मैं सोची कि चलो थोड़ा आज लाइव कर लेते हैं बैठ के, सारे दोस्तों को बुला लेते हैं। आज सारे दोस्तों से मिल के इकट्ठा बातें करेंगे। बातें तो हो नहीं पाती है, चलो वही ऐसी में बातें करेंगे। अपना भी काम निकलेगा, अपना काम बनता और जनता, समझ गए ना। अब क्या हुआ, लाइव स्ट्रीमिंग ऑन हो गई। स्टार्ट की 10 साढ़े 10 बजे के करीब स्टार्ट की। सोची कि चलो भैया अच्छे से चलेगी, एकदम बहुत अच्छे से स्टार्ट की। एकदम सब आए, सारे दोस्त फ्रेंड मेरी जितनी भी हैं सब मेरे सारे कोई आए। हाय हेलो हेलो, दुआ सलाम ये वो बहुत कुछ हुआ। कैसी हो, क्या रे, बातचीत नहीं करती है, फोन नहीं करती है, बहुत तरह का बातें हुई। बातें करते करते कौन से देश विदेश के लोग आ गए मेरे लाइव में। मजाक मजाक में बहुत लोग आ गए। 100 150 लोग आ गए। मैं तो कभी सोची ही नहीं थी कि इतने लोग आएंगे मेरे लाइव में, लेकिन आ गए। जब सारे आ गए तो मैं सोची चलो बड़ी अच्छी बात है, फिर मैं अच्छे से करूंगी लाइव। बहुत खुश होकर लाइव को शुरू की। ओहो हो, क्या बताऊं मैं आप सभी को। ऐसी लाइव की धज्जी उड़ी, धज्जियां। बड़ा अच्छा से सब कुछ चल रहा था, लेकिन अचानक से मुझे बहुत जोरों की नींद लगी। नींद का अब क्या करें, नींद तो कभी भी लग सकती। ऊपर से ठंडी का दिन है, बहुत ठंड है इधर। मुझे रात को आई बहुत जोरों की नींद। तो मैं सोची कि थोड़ी देर सो लेती हूँ, उसके बाद मेरी फ्रेंड लोग से मैं बातें करूंगी। 11 बजे के करीब मैं थोड़ा सा तकिया में अपना सिर को ऐसे रखी। रखने के बाद सोची थोड़ा सा लाइव भी देखूंगी। मोबाइल ऑन था, लाइव भी करूंगी और थोड़ी सी बातें भी करूंगी और हल्का सा सो जाऊंगी। मैं क्या हल्का सा आंख क्या मेरी लगी, मैं तो दुनिया को भूल गई। दुनिया में भूल गई, ऐसी भूली कि क्या बताओ, म्यूट करना तक भूल गए। फोन म्यूट नहीं था। क्या बताओ, ऑटोमेटिकली मेरे साथ कॉमेडी होती है, होती है। No, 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 no. उसके बाद जो खर्राटा मारी मैं लाइव में, मेरे को तो शर्म आ रही है बोलने में भी, लेकिन क्या बताऊं, अब वो पब्लिक हो चुकी है। मैं क्या बोलूं आपको। सुबह सोची देखती हूँ लाइव में क्या हुआ, थोड़ा ऑन करके मैं लाइव को रखी। उसके बाद मैं सोची ऑन करती हूँ, ऑन करके मैं थोड़ा सा देखूंगी लाइव को कि कितना व्यूज हुआ है, क्या हुआ है, नहीं हुआ है।
क्या देखूंगी मैं? मेरे तो आंखें ऐसे खुली की खुली रह गई। बताओ, 5,000 लोग मेरे को देख रहे थे तो देख रहे थे भैया, वो कराटे 5,000 लोग सुन भी रहे थे। आप जाओ No, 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 no. लाइव में जाओ, देखो लाइव में आप कराटे की आवाज अपनी जिंदगी में नहीं सुनी। कराटे में मारी हूँ, मुझे खुद नहीं पता यार ये मैं ही हूँ। मुझे तो पता ही नहीं था। तब ना मैं सोचूं, मेरे पति और मेरा बच्चा रात को क्यों बोलता है, मम्मा मम्मा तुम्हारे पास नहीं सोएंगे। पति भी बोलता है तुम्हारे पास नहीं सोएंगे, बड़ा खतरनाक खर्राटा मारती हो तुम। मैं बोली मैं खर्राटा मारती हूँ? बिल्कुल नहीं, मुझे तो विश्वास ही नहीं हो रहा है। बताओ 7 साल शादी का हो गया, मैं इतना खतरनाक खर्राटा मारती थी, मेरे को कल रात को पता चला। वो भी क्या गरज गरज के खर्राटे, तरह तरह का वैरायटी निकल रहा था खर्राटों का। क्या बताऊं, मेरे को इतनी शर्म आ रही है, लग रहा है कहीं डूब के डिलीट भी नहीं कर सकती। बहुत कष्ट दिल में। हे भगवान, ये क्या हो गया? अब तो मैं वो खराटे की आवाज देखो वीडियो में। तो फ्रेंड्स ये देखिए, ये मैं लाइव में आई, थोड़ी देर बातें की मेरी दोस्तों से, सबको आया, सब कुछ ठीक था, बड़ा अच्छे से चल रहा था। इसके बाद जो हुआ मेरे साथ उसके बारे में आप सभी देखिए यहाँ पे। मैं सोची क्या होगा और क्या हुई मेरे साथ, ये क्या हुई। No, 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 no. मेरे को तो ये हैरानी हो रही है कि बताओ मेरे खर्राटों में कितना दम था कि वो वीडियो वायरल भी हो गया। क्या वायरल हुआ, 5,000 व्यूज। ये कौन से लोग थे भाई मेरे खर्राटे सुनने के लिए आए? मैं तो फेमस हो गई, वर्ल्ड फेमस हो गई खर्राटों के मामले में। कुछ तो अच्छा हुआ मजाक मजाक में। क्या बोलूं, बड़ी रोना आ रहा है। खर्राटे ये लोग सुनेगी? कहाँ से आए हैं, किस देश के हैं ये लोग? हे प्रभु, प्रेमानंद, जगन्नाथ, कौन है ये लोग? कहाँ से आए ये लोग? कैसे हुआ ये कैसे हो गया? सब कैसे मेरे खर्राटे सुनने का रात? No, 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 no. आप सभी ने देखा मेरी इस कॉमेडी को। क्या हुआ है तो आप सभी ने देख लिया। तो नेक्स्ट मिलते हैं इसी तरह की कुछ मजेदार बातें लेकर के आप सभी से। तब तक के लिए टाटा बाय बाय, और आप सभी बहुत बहुत अच्छे रहिए। आपको एडवांस में हैप्पी न्यू ईयर। और अगर मेरे चैनल पे न्यू है तो सब्सक्राइब कर दीजिएगा, और एक छोटा सा बटन है लाइक का, उसको टच करके लाइक भी कर दीजिएगा। मैं फिर से इस तरह के खर्राटों के नहीं, बड़े अच्छी बातों के साथ आप सभी के सामने एक बार फिर प्रस्तुत होंगी। तो तब तक के लिए टाटा बाय बाय, टेक केयर।